हाँ बिल्कुल, दिल्ली वासी यहाँ पर आकर मध्य प्रदेश में आए, भोपाल में आए और यहाँ पर दिवाली मनाए। हम लोग सारी व्यवस्था करेंगे। साल में एक बार दिवाली होती है और आके सब लोग मनाए दिवाली। दिवाली तो सबको मनाना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट ने दिल्ली एनसीआर में पटाखों की बिक्री न करने का फैसला वैसे तो पॉल्यूशन कंट्रोल को लेकर सुनाया था, लेकिन उस मसले ने अचानक किस तरह का मोड़ ले लिया, इस बात की पानगी पेश कर रहा है मध्य प्रदेश के गृह मंत्री भूपेंद्र सिंह का बयान। इससे 2 कदम आगे बढ़ते हुए त्रिपुरा के राज्यपाल तथागत राय ने कोर्ट के फैसले को धर्म के साथ जोड़ डाला। सुप्रीम कोर्ट के फैसले से हिंदुओं की भावनाओं पर ठेस लगी है। कभी दही हांडी, आज पटाखा, कल को हो सकता है कि प्रदूषण का हवाला देकर मोमबत्ती और अवार्ड वापसी गैंग हिंदुओं की चिता जलाने पर भी याचिका डाल दी। राय एक संवैधानिक पद पर बैठे हैं, इसलिए उनकी बात आज चर्चा के केंद्र में है। लेकिन अगर सोशल मीडिया पर नजरें दौड़ाई जाएं, तो वहां एक बड़ा वर्ग कोर्ट के इस फैसले को एक धर्म विशेष से जोड़कर देख रहा है और दबे शब्दों में ही सही बड़े स्तर पर इसका विरोध हो रहा है। इसके साथ ही सियासी तौर पर भी प्रतिक्रियाओं का दौर जारी है। हम ये समझते हैं कि प्रदूषण से दिल्ली को बचाने के लिए, दिल्ली एनसीआर के प्रदूषण लेवल के लिए तमाम उपाय होने चाहिए, लेकिन प्रमुख ये है कि त्योहारों का भी अपना उमंग है, उत्सव है, त्योहार भी खराब न हो। इन सारी चीज़ों को बनाते हुए क्या रास्ता निकल सकता है, देखते हैं उस पर। ये कहना कि कोर्ट पे हर चीज़ पर आप सिर्फ इसीलिए विरोध करने लगे क्योंकि कोई उसको आप एक धार्मिक मोड़ देना चाहते हैं, राजनीतिक मोड़ देना चाहते हैं, तो गलत बात है। मैं कहूँगा कि धर्म को इन चीज़ों से मत जोड़िए। हाँ, सुप्रीम कोर्ट का ये जो निर्णय है, इसमें हम सब चाहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट और सरकार मिलकर कुछ निर्णय ले। एक पुरानी परंपरा चली आ रही है। यकीनन पटाखों को भले ही दिल्ली एनसीआर में बैन किया गया हो, लेकिन इसकी गूंज देश भर में सुनने को मिल रही है और इस बार कोर्ट का ये फैसला महज सियासी टकराव तक ही सीमित नहीं है, बल्कि इसका दायरा बढ़ाकर धर्म तक पहुंच गया है। अचानक पटाखों पर बैन से पटाखा व्यापारियों में भी रोष है। अब महंगा बेचोगे तब भी खरीदेंगे आपसे, ठीक है। ये रोक नहीं लगनी चाहिए, दिवाली के बाद रोक लीजिए। इसका प्रदूषण कोई भी हल हो, जो आपका हल होगा वो प्रदूषण कम होगा। प्रदूषण कम पे कंपनी वाले से, मुर्गा कलेश्वर वाले से बात हुई थी, प्रदूषण कम में पटाखे बनाएंगे। अगर इन्होंने पटाखा बैन ही करना था तो पटाखा खोला क्यों था? हमें लाइसेंस इशू क्यों किए थे? जब लाइसेंस इशू हो गया, मैंने माल मंगा के रख लिया, माल ले लिया, अब मैं उसे कहाँ बेचूंगा? मेरे साथ एक नहीं 5-7 लेबर जुड़ी हुई है, वो सारी कहाँ जाएगी? चलिए अब आपको बताते हैं वो प्रमुख तथ्य जिनके चलते सुप्रीम कोर्ट ने दिल्ली में पटाखे बैन करने का फैसला लिया। दिल्ली में आतिशबाजी के कारण एयर पोल्यूशन पहले से एक बड़ा मुद्दा। पिछले साल दीपावली में दिल्ली का प्रदूषण 60 गुना बढ़ गया था। यहाँ 5 दिनों में 50 लाख किलो पटाखे फोड़े गए, जिससे हवा जहरीली हो गई। आतिशबाजी के कारण दिल्ली में 5 दिन तक धुआं नहीं छटा। 1800 स्कूलों को बंद रखा गया। दिल्ली में हवा में पीएम की मात्रा 1238 दर्ज की गई, जो 60 तक सुरक्षित रहती है। एक अनुमान के मुताबिक इतने प्रदूषण में हर व्यक्ति के अंदर 40 सिगरेट का धुआं जाता है। देश की सबसे बड़ी अदालत ने राजधानी दिल्ली में दिवाली के वक्त पटाखों पर प्रदूषण को देखते हुए बैन तो लगा दिया है, लेकिन इसमें धर्म और सियासत के झोंक ने एक अनचाही स्थिति को अस्तित्व में लाने का काम किया है। हालांकि इस बीच सवाल ये भी उठता है, क्या आम लोगों के स्वास्थ्य से जुड़े फैसलों को भी धर्म के चश्मे से देखा जाना चाहिए? न्यूज़ वर्ल्ड डेस्क।